हेलो मिस्टर सुनील, प्लीज पिक अप द कॉल। आपके चाहने वाला का कॉल आया है सुनील जी। कोई आपको तहे दिल से याद किया है। कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। मिस्टर सुनील, प्लीज पिक अप द कॉल। कोई आपको तहे दिल से याद किया है सुनील जी। आप किस काम में व्यस्त हैं? आपकी फोन की रिंग बज रही है। कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। प्लीज पिक अप द कॉल सुनील जी, प्लीज पिक अप द कॉल।